दुनिया में एक ऐसा पक्षी है जो इंजीनियरों से भी आगे निकल गया। ये कैप पेंडुलिन टिट है, जो अपने अनोखे घोंसले के लिए जाना जाता है। वो अपना घोंसला पेड़ के बिल्कुल अंत में बनाते हैं ताकि बंदर या भालू घोंसले तक न पहुंच सकें। लेकिन यदि सांप या अन्य जानवर घोंसले तक पहुंच भी जाएं तो वो कुछ नहीं कर पाते, क्योंकि यह पक्षी अपने घोंसले में 2 चेंबर बनाता है और दोनों चेंबर के बील को अलग अलग कर देता है। जिस चेंबर में यह पक्षी अंडे देता है उसे बहुत छोटा रखता है और दूसरे चेंबर की बील को बड़ा रखता है, ताकि अगर कोई जानवर उनके घोंसले में जाए तो हमेशा बड़े रास्ते से ही जाता है, पर उनको वहां कुछ नहीं मिलता। तो इस पक्षी के चतुराई के लिए एक लाइक तो जरूर बनता है।